हेलो गाइस, आज का ब्लॉग थोड़ा लेट हो गया है। ट्रक पर रहने का यही तो मतलब है। कब खाना खा रहा है, कब क्या कर रहा है, कोई टाइम टेबल नहीं है। जैसे कि ब्लॉग से मान लो, ब्लॉग आज का कितना लेट हो गया। चलो फिर भी मैं डाल देता हूँ। ब्लॉग बनाया, शूट तो किया है, बट एडिट करना रह गया था। हेलो गाइस, अब हम जा रहे हैं कानपुर संडीला से मैदा भरने ग्वालियर के लिए। इधर संडीला में चोखा बाटी मिलती है, तो हम चोखा बाटी खाने के लिए रुक गए थे। हमारी साइड दाल बाटी चलती है और इधर चोखा बाटी चलती है। अब हम आ गए हैं मैदा भरने। अभी उन भाई साहब की गाड़ी लोड हो रही है। ये रहे ड्राइवर भाई, इनने गाड़ी में तिरपाल बिछा दी और जिससे कि माल गीला नहीं हो, नमी नहीं आए। अब हमारी गाड़ी लोड हो रही है। लेबर लगी दनादन काम करने में। लगभग आधी हो गई है गाड़ी। वो सामने मुनीम जी आ रहे हैं बगल में। इनका काम होता है बोरी गिनना और लोड करवाना। पेपर भी यही बनवा के देंगे मतलब। ये रहे मुनीम। गाड़ी हो गई है लोड। अब हम निकल रहे हैं संडीला फैक्ट्री से। और रस्सा तिरपाल कर लिया, ऊपर तिरपाल बिछा दी और रस्सा कर लिया जिससे कि माल गीला नहीं हो। अब चलते हैं ग्वालियर के लिए। ग्वालियर का माल भरा हुआ है। अब हम आ गए हैं मल्लाबा वाली रोड पे। और इधर ओनली मेरी गाड़ी चल रही है और किसी की भी गाड़ी नहीं है। बिल्कुल सुनसान है। ये रहा ड्राइवर भाई। अब मैं नहीं जाऊंगा, चाचा को भेजूंगा। अब हम आ गए हैं होटल पे। इधर खाना खाएंगे, खाना खाने के बाद चलते हैं। टायर भी गर्म हो गए हैं, तब तक टायर भी ठंडे हो जाएंगे। ये रहा ड्राइवर भाई, उस साइड ऑर्डर दे दिया मिक्स वेज का। अब हमारी लग के आ गई है मिक्स वेज। ये रहा सैलेड, ये रही मिक्स वेज, ये आ गई रोटी। खाना खाने के बाद चलते हैं। ड्राइवर भाई ने कर दिया स्टार्ट, अब मैं भी करता हूँ। अब हम आ गए हैं टावा। इधर डला रहे हैं डीजल। डीजल की टंकी पूरी फुल करा रहे हैं। अभी लगभग डल गया है 6,000 का। देखो कितने का आता है इसमें डीजल। टंकी पूरी फुल करा रहे हैं। ये खड़ी गाड़ी, पापा भी आने वाले हैं। और ये खड़ा मैं। डीजल डला रहा आराम से। डीजल डल चुका है 21,000 का। पापा ने मेरे को 63,000 रुपये दे दिए। अब मैं रुपए गिन रहा हूँ। 21,000 बोल रहा है पापा ड्राइवर। और ये खड़ी गाड़ी, 21,000 रुपये गिन के दे रहा। पापा ने टंकी पूरी फुल करा दी है। अब चलते हैं गांव के लिए। अब वहाँ पे चाचा मिलेंगे पापा, फिर मैं वहाँ से घर पे निकल जाऊँगा। चाचा जाएंगे गाड़ी पे। ये रहा ड्राइवर भाई। ये रही डीजल पर्ची। 21,000 का डीजल डल चुका है। टाइमिंग है 3:56 की। हेलो गुड मॉर्निंग गाइज। मैं आ गया था घर पे 5 बजे पापा के साथ में। पापा आ गए थे डीजल लाने। अभी बज रहे हैं 1:29। सॉरी, गुड आफ्टरनून। मैं गुड गुड मॉर्निंग बोल रहा। तो मेरे में इतनी ताकत नहीं थी कि मैं जल्दी जग पाऊँ। 5 बजे घर पे आया था। 5 बजे मैं ऐसे ही सो गया था। मैंने कपड़े भी नहीं उतारे, इतनी तेज़ नींद आ रही थी मेरे को। और अभी जगा हूँ जस्ट। मम्मी फूक गई थी थोड़ी सी मेरे को। मेरी मतलब आँख खुली 12 बजे पे। तब मम्मी थी नहीं, मम्मी फूक गई थी। अब आ गई हैं, तो अब नहा धो लें, रेडी हो जाएं, फिर मिलती हैं आपको। मम्मी लेके आई हैं मोमोज फूक से। आज का ब्लॉग थोड़ा लेट हो गया है। चलो अभी डाल दूंगा फिर भी। तो मैं मोमोज खा रहा हूँ अब।